So hey, what's up guys, welcome back to my new video. So in this video we are going to play Mega Ramp Challenge. तो इसमें हम लोग कार रेसिंग करने वाले हैं मेगा रैंप पे। यहाँ पर हमारे पास बहुत सारी गाड़ियाँ हैं। चलिए इंट्रोडक्शन करवाते हैं गाड़ियों का। लैम्बोर्गिनी, बुगाटी, रोल रॉयस, साथ में टार्जन। फिर उसके बाद हमारी आ रही है ऑडी। फिर उसके बाद हमारी आ रही है फॉर्च्यूनर। तो ये सारी गाड़ियाँ आएगी, हिस्सा लेने वाली है हमारे इस धमाकेदार रैंप चैलेंज में। यार सबसे पहले हम लोग ले आते हैं अपनी लैम्बो को। तो स्टार्ट करें, क्या आप लोग रेडी हो? अगर आप लोग लैम्बो के साथ है तो कमेंट में ग्रीन हार्ट डालिए। तो चलिए बैठते हैं अपनी लैम्बो में। तो ये मैंने लैम्बो स्टार्ट करने जा रहा हूँ। चलिए रैम्बो अप रैंप पे शुरुआत रख दी है और सामने है पहला रैंप। क्या लैम्बो पहले रैंप से पहले हारेगी या पहले रैंप कंप्लीट कर लेगी? आई थिंक लैम्बो आगे तक पहुँच जाएगी। यहाँ पर 2 रैंप है, फाइनल रैंप तक नहीं पहुँच पाएगी। यार मुझे लगे शुरू में आते यार इसके दरवाजे टूट गए और ये उठल चलती गिर रही है और ये बाहर होने वाली है। बच गई? मुझे नहीं लगता यार ये बची है। यार पीछे जाई जा रही है और ये बाहर। यार लैम्बो तो यार शुरुआत से यार मुझे लग रहा था ये एलिमिनेट हो जाएगी और यही हुआ, लैम्बो एलिमिनेट। तो अब हम लोग चलते हैं ऊपर फटाफट से। तो उसके लिए मुझे मंगवाना होगा हेलीकॉप्टर। उससे पहले यार ये बटन क्यों नहीं आ रहा? आजा बटन। ये बटन पता नहीं क्यों नहीं आ रहा यार, जल्दी बटन आजा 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 यार, आजा आजा। चलो चलते ऊपर। नहीं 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 यार तो ऊपर आ गए हम लोग। मैं बिल्कुल भी मुश्किल नहीं हुई हेलीकॉप्टर से ऊपर आने की, बड़े आराम से आ गया हूँ मैं ऊपर, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं हुई। तो चलते हैं यार। इस गेम का एक बग है कि मदद से यार ये मोटी मोटी गाड़ियाँ गायब हो जाती है। तो हम लोग ले आते हैं अपनी रोल रॉयस को रैंप के ऊपर चढ़ाने। तो आ गया हमारी रोल रॉयस रैंप के ऊपर। तो ये आराम से बड़े सुकून से जा रही है, इसे टेंशन ही नहीं है। ऐसे यार टेंशन ही नहीं है, रोल रॉयस को आराम से जाएगी, आराम से वापस आएगी। और इसका पीछे वाला कवर उतर गया यार, अभी से इसकी हालत ख़राब हो रही है। तो ये आगे जा रही है, मुझे लगता है ये पार कर लेगी। अगर आप लोग इसके साथ हैं तो आप लोग कमेंट में रेड हार्ट डालिए। बाय द वे मैं इसलिए कह रहा हूँ इनके कलर हिसाब से, ऐसे इसका कलर है रेड, मगर हम लोग ध्यान देते हैं। और बातें करते करते यार इसने सेकंड रैंप भी पार कर लिया और ये नीचे आ गई है और इसने ये भी रैंप सेफली पार कर लिया है और ये अब तक विनर है। क्या कोई और गाड़ी विनर होगी? यार ये तो उल्टी पड़ गई। फटाफट से निकलते हैं यार हम लोग गाड़ी से और अगले गाड़ी के लिए ऊपर होते हैं। और ये कैसे निकल रहा है बंदा, तो देख लेते हैं इसका क्या टूट है। अगर कोई और गाड़ी आएगी तो हम लोग पता लगा लेंगे कौन सी विनर है। इसके 2 दरवाजे टूटे हैं और पीछे से इसका बार सारा कुछ टूट गया है। तो चलते हैं हम लोग ऊपर फटाफट से। दुश्मन में आ गया ऊपर, मेरे पास टेलीपोर्ट पावर है, रोल रॉयस से निकल के आ गए हैं हम लोग। अब हम लोग अगली गाड़ी अपनी लेके जाते हैं। कौन सी ले जाए इनमें से? तो यही ले जाते फॉर्च्यूनर, वरना ये गायब हो जाएगी। तो चलिए बैठते हैं फॉर्च्यूनर में खतरनाक तरीके से, अपनी खतरनाक फॉर्च्यूनर में। फॉर्च्यूनर नीचे आ रही है, क्या फॉर्च्यूनर आगे तक पहुंचेगी? चलिए देखते हैं। फॉर्च्यूनर अब रैंप पे आ गया। क्या ये रोल रॉयस की तरह या फिर लैम्बोर्गिनी की तरह
ये भी सफा चट हो जाएगी। चलिए देखते हैं, ये अगले रैंप पार करने के लिए आ गई है और ये फॉर्च्यूनर ऊपर से जा रहा है, यार जो भी है ये। और ये आ रहा है नीचे फॉर्च्यूनर, फॉर्च्यूनर साइड से जाते हुए साइड से जा रहा है और सामने से अगला रैंप क्या पार कर लेगा मुझे नहीं लगता। अगर आप लोग फॉर्च्यूनर के साथ है तो वाइट हार्ट डालिए। अब तो कोई नहीं डालने वाला, मेरे बोलते ही यार ये टूट गई। यार मैंने ऐसा क्या बोल दिया, ये टूट गई, मेरे पे इल्जाम मत लगाओ, मैंने कुछ नहीं बोला। और इसकी सारी सीट फड़ीट सारी भेजा फ्राई हो चुका है और हम लोग वापस से दुश्मन करके ऊपर आ गए। अगली गाड़ी मैं लेके जा रहा हूँ। चलिए देखते हैं, हमारे पास बची है ऑडी, टार्जन और बुगाटी। आई थिंक हमने कोई गाड़ी मिस तो नहीं की। अगर मैंने मिस की तो यार प्लीज़ यार मुझे माफ़ कर देना यार, मेरी नहीं गलती। तो हम लोग चलते हैं बुगाटी या टार्जन, किस पे जाए यार, बुगाटी पे ही चलते हैं चलो यार। तो लोग आगे बुगाटी में, और बुगाटी देखते हैं क्या बुगाटी हरा पाएगी रोल्स रॉयस को। जो बुगाटी के साथ है वो कमेंट में ब्लू हट डालिए। और बुगाटी आ गई है स्पीड में रोल्स रॉयस को हराने की। अगर आप लोग बुगाटी के साथ है तो लाइक करके कमेंट में ग्रीन ब्लू हट डालिए। अगर आप लोग रॉयल रॉयस के साथ है तो सब्सक्राइब करके कमेंट में डालिए रॉयल रॉयस के साथ लिखिए रेड हार्ट। तो ये आ रही है हमारी बुगाटी, जो कि अब तक तो सही सलामत क्या ये हरा पाएगी रॉयल रॉयस को, या फिर इसका भी बैंड बच जाएगा लैम्बोर्गिनी की तरह। लैम्बोर्गिनी यार सबसे पहले क्यों तो ये यार मुझे उम्मीद नहीं थी लैम्बोर्गिनी से ये। और ये बुगाटी ने सरवाइव कर लिया धमाकेदार तरीके से और इसका एक भी पार्ट नहीं टूटा। आई थिंक आगे से, हाँ आगे से बस इसका टूट गया यार, इसने सरवाइव कर लिया खतरनाक तरीके से। और इसका आगे से बस टूटा है तो रॉयल रॉयस हो गई है एलिमिनेटेड। और बुगाटी अब तो नंबर 1 पे चल रही है यार। बुगाटी तूने क्या कर दिया, रॉयल रॉयस को तूने हरा दिया, वाह यार मान गई बुगाटी तुझे, वाह क्या कर दिखाया बुगाटी तूने, ये तो लैम्बो पर तू भी साइड हो जाएगी। तो फटाफट ऊपर निकलते हैं 1 2 3 सिनो। और हाँ गाइस यार मैंने एक और गाड़ी मिस कर दी थी, प्रूची, ये रही हमारी प्रूची। और हाँ अगर मेरे से कोई गाड़ी मिस हुई हो तो मुझे माफ़ कर देना। आई थिंक मेरे पास 9000 वाली गाड़ी मिस हो गई थी, ये मैं बाद में वॉइस ओवर कर रहा हूँ, ये याद रखना हर वक्त मैं करता हूँ बाद में। तो नई नवेली जो आई है प्रूची यानी कि उसे ही ले आते हैं। आइए देखते क्या धमाल करती है बुगाटी को, क्या ये टक्कर देगी, क्या ये आसपास आएगी बुगाटी के। और ये आ गई है नीचे और सामने है रैंप, ये रैंप के पास जा रही है प्रूची और ये ऊपर करके धमाल। अगर मेरे से, अगर आप लोगों को कोड पता है किसी गाड़ी का जो मैं अपने नहीं लाया 9000 के अलावा तो कमेंट में बताना यार, मैं अभी वीडियो में ज़रूर लाऊंगा। और प्रूची तो आसपास में नहीं दिखी यार, बुगाटी सीधा इसका लैम्बोर्गिनी से भी यार गंदा धमाका हुआ है यार। ये तो टूटने पे भी आ गई है, सब कुछ टूट गया यार, बकवास है, फेल भी नहीं है यार। ये तो लानी नहीं जाती यार, पड़ी जाती, काश भूल जाते 9000 में दिया था यार। ये ऐसी कि तैसी यार इसकी साड़ी प्रूची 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 के साथ जो है वो कौन ने येलो हार्ट डाली है और जो ऑडी के साथ है वो ऑरेंज डाली है। और हमारी बची है अब टार्जन और ऑडी। तो चलिए फटाफट से मैं ऊपर चलता हूँ। तो देखते हैं यार विनर कौन सी है यार, दोबारा सुनने वाले ग्लिच बन जाए, खत्म हो जा, पिछली बार तेरा रिकॉर्डर निकलेगा ही नहीं, निकला। वेट फॉर अ सेक, में से साइड पे क्यों ना साइड पे कर देते हैं हम लोग।
यार इसमें ही चला जाता हूँ। क्या जा रहा है? नहीं यार, टेलीपोर्ट करें या फिर सीधा सीधा तुम लोग के सामने जाऊँ? यहाँ पर अगर मिल गया तो ठीक है, वरना नहीं तो नहीं। तो यार मैं तो कहता हूँ टेलीपोर्ट करते हैं यार। मैं एक गाड़ी ऑर्डर करता हूँ और मैं गाड़ी में आ गया और इसमें बुशूम एकदम धमाकेदार तरीके से और इसकी साइड पे कर दिया यार। बाद में ताकि प्रॉब्लम ना हो मैं इसे साइड पे कर देता हूँ। इसने बोला और हमारे पास बची है टार्जन और ऑडी। तो चलिए बैठते हैं हम लोग ऑडी में खतरनाक तरीके से। जो ऑडी के साथ है वो कमेंट में ऑरेंज शर्ट डाले और हमारी ऑडी स्टार्ट हो चुकी है और ऑडी आगे आ रही है, आ रही है, रुक नहीं रही, आ रही है, आ रही है। क्या ये लैम्बोर्गिनी से आगे निकलेगी? पूरी की से तो आगे निकल नहीं आई है। पुरुची तो आई थिंक पहला रैंप कंप्लीट किया था उसने कि नहीं, आई डोंट नो। तो ये आ रही है, इसके दरवाजे पीछे से सब कुछ टूट चुका है। ये तो नहीं विनर हो सकती, आई नो, क्योंकि इसमें सारे पार्ट्स टूट गए थे। अगर किसी ने जिंदा सलामत आना है, चाहे तो उसका एक पार्ट टूट जाए या फिर वो सही सलामत है एकदम। तो अब हम लोग चलते हैं अपनी टार्जन के साथ। तो हमारी आ गई है टार्जन, ये लास्ट है। क्या आप लोग रेडी हो? यस, ये लास्ट सर्वाइवर बची है सारी गाड़ियों के बाद। क्या ये विनर करेगी? बुगाटी को टक्कर दे पाएगी? लेट्स गो टार्जन। जितना तो ये लोग हेट करते हैं, दिखा दे सबको, अपने हेटर्स को मुंह तोड़ जवाब दे। टार्जन तू कर सकता है, चल रैंप पहला कंप्लीट। देख लो टार्जन की हिटर्स, ये कोई बच्चों का खिलौना नहीं है, ये असल एक गाड़ी है। जाओ इसे अभी जाके खरीदो। ओके इसका टूट गया, अब यहाँ पे टाई होगा या फिर ये साइड पे। ये दिखा दे टार्जन, अब कुछ भी नहीं तुम भाई, दिखा दे अपने हेटर्स को, मुंह तोड़ जवाब दे दे। अभी तक तो सही सलामत है। चल टार्जन आखिरी रैंप। टार्जन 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 और ये टार्जन ने धमाका मारा और ये तो जवाब दे दिया। अगर ये सर्वाइव कर जाती तब भी इसका कोई फायदा नहीं था। अफसोस टार्जन, अगर तू हार गया। और अब मैं अनाउंस करने वाला हूँ हमारा विनर। सबसे पहले चलिए यार ऊपर टेलीपोर्ट करते हैं। 1 2 सेकंड में जो 1 2 बूम, हम लोग ऊपर आ गए हैं टार्जन के साथ। तू हार गया यार, साइड को यार, तू हार गया, नाक कटवा दिया। हेटर्स को मुंह तो जड़वाना था यार, और हेटर्स बनवा लिए। तो कोई नहीं, हम लोग अपने खतरनाक सारे रैम मेगा के विनर ऑफिशियल is coming, the Bugatti वर्जन 2, आई डोंट नो, वर्जन 2 आ गई है खतरनाक। तो ये हमारा विनर यार। आप लोगों के सामने तो मैं करके आ रहा हूँ यार ऊपर, बस तो यार करके यार मैं ऊपर नहीं आ सकता, इतनी मेहनत लगती है। बाय द वे यार ये हमारी विनर आ गई है बुगाटी, एकदम खतरनाक तरीके से सबको हरा के। फाइनल विनर जिसका सिर्फ पीछे से नहीं आगे से बार टूटा था, और ये विनर आपके सामने है। अगर आप लोग ये गेम खेल रहे हो तो ये आपके लिए बेस्ट है मेरे हिसाब से। आई डोंट नो, दिखने में तो ये भी अच्छी है, फास्टेस्ट जो है वर्ल्ड में। तो आई होप यू लाइक दिस वीडियो, make sure like and subscribe. I will see you in the next video. Take care, goodbye.